नवरात्रि में इन दो राशियों पर मां दुर्गा होंगी। मेहरबान सोने की तरह चमकेगी, किस्मत पूरी होंगी, हर मनोकामनाएं। आइए जानते हैं उससे पहले। हे माता लक्ष्मी, आपसे प्रार्थना है कि जो भी व्यक्ति इस वीडियो को लाइक सब्सक्राइब करें और कमेंट में अपने नाम का पहला अक्षर लिखें, उसकी मनोकामना 1 महीने में पूरी कर देना। चलो जानते हैं। पहली राशि है तुला राशि, दूसरी और आखिरी राशि है वृषभ राशि।